नमस्कार। आप सबको हमारे चैनल पर स्वागत है और नई वर्ष की शुभकामनाएं भी। तो चलिए चर्चा को शुरू करते हैं। चर्चा है कि जो केस है, आज एक केस पर चर्चा करेंगे। और केस है कि वो मेरी अपनी ही लड़की का केस है। वो शादीशुदा है। तो और उससे फ़ोन पर बातचीत हुआ था। उसको कई दिन से खांसी था, तो हमको बोला कि कई दिन से खांसी हो रहा है। तो उसके लक्षणों के आधार पर हमने जो समझ में आया तो हमने उसको ओपीएम दिया था। बोला था कि कुछ देर बाद हमको खबर करना। तो धरिए 3-4 बजे के आसपास उसको हम उसको ओपीएम दिया था, खाई थी। तो मैंने करीब 1-2 घंटा के बाद फ़ोन करके बोली कि माने खांसी थोड़ा कम लग रहा है, थोड़ा कम लग रहा है। तो हम बोले कि चलो ठीक है, खांसी कम है तो अब हम है। उसको जो गला उला में दर्द हो रहा था तो बोला कि थोड़ा कम है, तो चलो ठीक है। तो एक बाद इसके बाद में क्या हुआ कि खांसी फिर हमको करीब 7 बजे फ़ोन की, 7 बजे, और बोले कि खांसी गला दर्द अब सहन नहीं हो रहा है। खांसी और गला दर्द जो है से अब सहन नहीं हो रहा है। खांसी कम है। हमने पूछा कि अच्छा खांसी कैसा है, कम है कि नहीं। खांसी कम है कि कम है कि नहीं हमें पता नहीं है। बोली कि कितना बिजी रहते हैं कि मैंने फ़ोन करके पूछे भी नहीं। तो कोई ऐसा जादू है तो बताइए। ऐसे ही बोली कि कोई जादू है तो बताइए। तो यही इतना ही वो बात हुआ। तो मैंने थोड़ा वो मैंने कठोर शब्द में बोली थी। वैसे हमसे वो बात नहीं करती है। वो बोली कि आप कितना कहाँ बिजी रहते हैं कि आपको खबर लेने का भी मैंने ये नहीं है। तो हम को लगा कि नहीं, ये दवाई मैंने सही काम नहीं कर रहा है। तो हमने इसी के आधार पर उसको हम दवा दिया, कैमोमिला दवा दिया। कैमोमिला दवा दिया और कैमोमिला दवा देने के कुछ ही देरी के बाद, माने धरिए 10 मिनट के बाद ही, 10-15 मिनट के बाद ही बोली कि मैंने जो गला में जो दर्द कर रहा था, जो तकलीफ हो रहा था, वो अभी थोड़ा कम लग रहा है, कम लग रहा है। तो हमने और कुछ कोई दवा नहीं दिया और सुबह होते होते उसी से उसको अच्छा खासा आराम मिल गया और खांसी भी उसी से उसका समाप्त हो गया 1-8 दिन के अंदर। तो देखिए अब इसमें हमने क्या दवाई दी थी और कौन सा रूब्रिक लिया था। इसमें हमने दवाई दिया था कैमोमिला, तो बता ही दिए। तो हमने एक सिम्टम्स लिया था, माइंड इनटॉलरेंस कंप्लेन ऑफ हिज। हमने इसमें रूब्रिक लिया माइंड इनटॉलरेंस कंप्लेंट्स ऑफ हिज। इसमें देखिए 2 दवा है, कुछ रेपर्टरी में 2 दवा है, कुछ में एक ही दवा नक्स भूमिका दिया हुआ है लगता है। तो ये लिया, तो इसमें है कैमोमिला और नक्स भूमिका। और एक लिया, वो क्या बोली थी, कोई जादू है तो बताइए। यानी कि इसका मतलब क्या है, वो इम्पेशेंस है। उस जो है बीमारी के कारण वो इम्पेशेंस हो गई है और जल्दी से जल्दी माने वो ठीक होना चाहती है, क्योर होना चाहती है, तुरंत क्योर होना चाह रही थी। तो इसी के आधार पर हमने लिया इम्पेशेंस क्योर हिम एट वंस, ये रूब्रिक लिया। और उसको इस दोनों रूब्रिक में जो दवा है, कॉमन दवा है, वो है ये कैमोमिला। कैमोमिला का वो है 200 पोटेंसी में दवा दिया गया। करीब धरिए रात 9 बजे के आसपास दवा खाई थी और हमको माने 10 मिनट के अंदर ही दूसरा डोज बोले थे कि 15 मिनट गैप दे दे के खा लेना 3 बार। तो एक डोज खाने के मैंने पहले डोज
खाने के 10 मिनट के बाद जो बोले थे उसी के बीच में हमको बताई कि अभी कम लग रहा है, कम लग रहा है थोड़ा। तो यही एक छोटा सा केस था। तो आज के लिए बस इतना ही। जो लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो कृपया करके सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक करिए, कमेंट करिए और शेयर करिए। तो चलिए अब इजाज़त दीजिए, विदा दीजिए। नमस्कार, जय हिंद। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में नए विषय वस्तु के साथ।